तो चलिए बच्चों, अगला क्वेश्चन हमारा ये रहा। हमारा देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। इसमें क्या है, तो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, कह रहा है एन एरोप्लेन लेफ्ट 30 मिनट लेटर देन इट्स शेड्यूल टाइम। कह रहा है आधे घंटे लेट निकलता है एरोप्लेन इसके शेड्यूल टाइम से, जितना इसका फिक्स टाइम था उस पर नहीं निकलता, आधे घंटे देरी से निकलता है। एंड इन ऑर्डर टू रीच इट्स डेस्टिनेशन 1500 किलोमीटर अवे इन टाइम, और टाइम पे पहुंचने के लिए कौन सी डेस्टिनेशन पे, जो कि 1500 किलोमीटर की दूरी पर है, इट हैड टू इंक्रीज इट्स स्पीड बाय 250 किलोमीटर पर आवर। तो इसको अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ी कितनी, 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक, फ्रॉम इट्स यूजुअल स्पीड, जिस स्पीड पे उसे चलना चाहिए था अगर ये लेट ना होता तो। कह रहा है डिटरमाइन इट्स यूजुअल स्पीड, तो यूजुअल स्पीड कितनी होनी चाहिए वो पूछा जा रहा है हमसे। तो पहले तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि इससे पहले भी मैं कई सारे क्वेश्चन को अपलोड कर चुका हूँ हमारे चैनल के ऊपर, तो आप जरूर चेक कर लीजिए। सारे इंपॉर्टेंट बोर्ड के रिलेटेड क्वेश्चन हैं वो आपको मिल जाएंगे। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। फॉर्मूला हमें पता है, डिस्टेंस का होता है स्पीड इनटू टाइम। ठीक है बच्चों, अब अगर मुझे टाइम चाहिए तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड हो जाता है, ये भी आपको पता होगा। ठीक है, डिस्टेंस हमारा फिक्स है जो कि 1500 किलोमीटर है। ठीक, स्पीड बढ़ाने और घटाने से फर्क पड़ेगा टाइम के ऊपर। अगर मैं स्पीड को बढ़ा दूं तो टाइम घट जाएगा। ठीक है, जितनी ज्यादा स्पीड से हम जाएंगे उतना ही टाइम कम लगेगा, और जितनी ही स्लो स्पीड से जाएंगे उतना ही ज्यादा टाइम लगेगा। तो इतना आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। हमारा जो डेस्टिनेशन है 1500 किलोमीटर की है। मान लीजिए आपको अपने ऑफिस के लिए निकलना है। जिस दिन आप ऑफिस के लिए अपना लेट निकलते हैं, स्कूल के लिए कॉलेज के लिए लेट निकलते हैं, उस दिन क्या होता है, आपको जल्दी जल्दी भाग भाग के जाना पड़ता है। जितनी जल्दी से जल्दी हो सके पहुंचने की कोशिश करते हैं ताकि आप टाइम पे पहुंच पाए। तो इसमें भी यही है, अगर ये आधे घंटे लेट निकले ये प्लेन, तो इससे ये क्या नुकसान है, इसको स्पीड बढ़ानी पड़ी 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक। तो वो पूछ रहा है कि स्पीड कितनी होनी चाहिए। अगर मैं इस फॉर्मूले को यूज करूं डिस्टेंस स्पीड वाले को, तो 1500 जो कि डिस्टेंस है और हमें चाहिए टाइम, तो डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, स्पीड मान लेते x, लेट यूजुअल स्पीड बी x किलोमीटर पर आवर। अगर ये हो तो हमारा टाइम टेकन कितना आ जाएगा, टाइम टेकन हो जाएगा हमारा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड यानी 1500 अपॉन में x। ठीक, आवर के अंदर। अब ये कह रहा है कि 250 किलोमीटर जो हमारा हिंट है, 250 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड बढ़ानी पड़ी, तो इसमें कितना टाइम लगेगा, टाइम टेकन इफ स्पीड इंक्रीज्ड बाय 250 किलोमीटर पर आवर। अगर इतनी स्पीड बढ़ा दी जाए तो टाइम कितना लगने वाला है, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड का फॉर्मूला, डिस्टेंस 1500 किलोमीटर है, स्पीड हो जाएगी x प्लस 250। ठीक है, तो अब ये टाइम लगने वाला है इसको। ठीक है, अगर ये स्पीड बढ़ा दे तो क्या है, टाइम कम लगेगा। ठीक, तो अब मैं इसको रिप्रेजेंट कैसे करूं जिससे हमें प्रॉपर वे में लिखे और हमें नंबर भी मिल जाए। तो मैं आपको इसको करके दिखाता हूं प्रॉपर वे में हम इसे कैसे करेंगे। बच्चों, अगर आपको ये चीज समझ आ चुकी है तो आप आसानी से इसको कर पाओगे। तो मैं एक चीज और बताऊंगा जिससे आप आसानी से समझ पाएंगे कि किधर क्या करना है आपको। लेट यूजुअल स्पीड ऑफ प्लेन बी x किलोमीटर पर आवर, जिससे वो चल सकता था, और चलता तो 1500 किलोमीटर कवर कर लेता। ठीक है, when speed increased by 250 किलोमीटर पर आवर, तो हमारी स्पीड हो जाएगी x प्लस 250 किलोमीटर पर आवर की, या स्पीड आफ्टर इंक्रीजिंग 250 किलोमीटर पर आवर इक्वल टू x प्लस 250। ठीक है, अब मेरे को शो करना है टाइम टेकन। तो टाइम टेकन व्हेन विद यूजुअल स्पीड, यूजुअल मतलब जिससे चलते ही हैं, तो टाइम लगता है डिस्टेंस अपॉन में स्पीड का फॉर्मूला,
तो डिस्टेंस है 1500 किलोमीटर, 1500 बाई एक्स, तो हमें पता है टाइम निकला तो आवर लिख दिया। अब टाइम टेकन व्हेन स्पीड इंक्रीज्ड बाय 250 किलोमीटर पर आवर, या फिर लिखे स्पीड जो हो व्हेन स्पीड इज x प्लस 250 सिंपली किलोमीटर पर आवर। तो फिर से वही फॉर्मूला, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो डिस्टेंस वही है 1500 अपॉन में x प्लस 250। अब ये नहीं देखना है हमें कि ये पूछ क्या रहा है क्या नहीं पूछ रहा है, हम बस ये देख रहे हैं कि जब अगर बेफालतू में अगर ये स्पीड बढ़ा दे अपनी 250 तो क्या ये जल्दी नहीं पहुंच जाएगा। अगर ये अपने पर्टिकुलर यानी शेड्यूल टाइम पे निकलता और 250 स्पीड बढ़ा के ही चलता रहता तो ये जल्दी पहुंच जाता, मगर अभी कह रहा है कि आधे घंटे लेट है, आधे घंटे लेट है इसलिए स्पीड बढ़ाई। अगर नॉर्मली ही स्पीड बढ़ाता तो ये टाइम कम ही लगने वाला है, मगर आधे घंटे ये लेट भी है, तो ये भी एक इशू है इसका। तो ये मैं मिटा देता हूं। ठीक है बच्चों, तो अब इसमें क्या करना है हमें, अब मेरे को एक ऐसा सिस्टम इजाद करना है जिससे मैं किधर किसको डालूं और किसको किधर बैलेंस करूं तो इक्वेशन मेरी बने। बच्चों को यहाँ सबसे ज्यादा परेशानी होने वाली है या होती ही है, जिसमें कि इक्वेशन को रखना होता है तो उनको समझ नहीं आ पाता है। तो मान लीजिए यहाँ पे एक तराजू है, ठीक है, एक वेइंग सिस्टम है। अब अगर ये नॉर्मल स्पीड पे चलता रहे तो ये इतना टाइम लेगा, ठीक है। और अगर ये स्पीड बढ़ा के चले, बस ये देखना कि स्पीड बढ़ गई है, हाँ स्पीड बढ़ गई है, तो स्पीड बढ़ाने पे टाइम कम हो जाएगा। तो तराजू जो है एक, अगर जो हल्का वाला होगा वो ऊपर चला जाएगा और जो भारी वाला होगा वो नीचे आ जाएगा ऑटोमेटिकली। तो क्या होगा 1500 बाई एक्स प्लस 250 है यहाँ पे, तो नॉर्मल स्पीड से चलेगा जितना टाइम लगेगा लगेगा, मगर यहाँ पे अगर ये स्पीड तेजी से जाने लगे तो क्या होगा, ये टाइम कम लगने वाला है। तो जिधर कम होता है वो ऊपर चला जाता है तराजू के अंदर और जो भारी होता है वो नीचे रह जाता है। तो इसी तरह से ये ऊपर आ जाएगा। तो अब दोनों को हमें बैलेंस करना है तो हम एक तरफ ऐड कर देते हैं कोई वेट को, तो इसमें भी ऐसे ही करना है। वो हिंट जो दिया हुआ है कह रहा है 30 मिनट लेट है, आधा घंटा लेट है, आधा घंटा लेट है। तो अब जितना टाइम लगेगा उसमें से तो आधा घंटा बीत चुका है और उसे शेड्यूल टाइम पे पहुंचना है, पर्टिकुलर टाइम पे पहुंचना है। तो क्या करेंगे हम, इधर ऐड करेंगे, इधर ऐड कर देंगे 30 मिनट, क्योंकि 30 मिनट तो निकल चुके हैं। अब बचे हुए जितना भी टाइम लगता था इसके अंदर वो टाइम यहाँ पे वो कवर करेगा 250 किलोमीटर स्पीड बढ़ाने पे। तो ये हो जाएगा फिर बैलेंस। तो 1500 अपॉन में x इक्वल टू 1500 अपॉन में x प्लस 250। अब जिसका डिनोमिनेटर जितना बड़ा होगा उसका जो फ्रैक्शन होगा उतना ही कम हो जाएगा। इधर डिनोमिनेटर छोटा है इधर बड़ा है, क्योंकि 250 ऐड हो रहा है ना, 250 ऐड होने से क्या हो गया, अब ये डिवाइड करेगा तो वैल्यू जो है कम आएगी। 1500 को डिवाइड करने पर इधर वैल्यू ज्यादा होगी, ठीक है। तो इधर ऐड करेंगे हम 30। अब क्या मैं 30 मिनट ऐड कर दूं क्या, नहीं, ये दोनों ही आवर में थे, ये भी आवर में था तो इसे भी आवर में बनाना पड़ेगा। 30 अपॉन में 60, मिनट को अगर 60 मिनट से डिवाइड कर दूं तो आवर में कन्वर्ट हो जाता है। 30 मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है तो 60 मिनट से डिवाइड करता हूं तो ये कट देगा, क्या होगा, हाफ आ जाएगा इसका आंसर, ठीक। तो ये हो जाएगा 1500 अपॉन में x इक्वल टू 1500 अपॉन में x प्लस 250 प्लस हाफ। तो ये हमारी वैल्यू आ गई। अब इसको लेके सॉल्व कर लेना है, जैसे आप करते हैं वैसे ही हमें इसे सॉल्व कर लेना है। तो मैं इसे सॉल्व कर लेता हूँ। जगह बनाने के बाद ये सब आपको समझ आ चुका होगा और ये सिस्टम समझना बहुत ज्यादा जरूरी है बच्चों को, ठीक है। ये वीडियो लंबी थोड़ी हो सकती है मगर आपको आसानी से समझ आ जाएगा कि करना क्या है। अब मैं इधर फिर से लिख रहा हूँ 1500 अपॉन में x इक्वल टू 1500 अपॉन में x प्लस 250 प्लस हाफ। अब ये उधर ले जाता हूँ x वाली वैल्यू क्या होगा, हाफ उधर रह जाएगा। अब दो
फ्रैक्शन है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम है तो आप कॉमन ले लीजिए, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी फिर। ये रह जाएगा 1 में x, ये रह जाएगा 1 में x प्लस 250, ठीक, इधर हाफ। अब क्या करूं, अब एलसीएम लिया जाएगा। अब इसमें कुछ कॉमन नहीं है, x प्लस 250, ठीक है। इसमें और इसमें कुछ कॉमन नहीं है, ठीक है। x अपना अलग है, x प्लस 250 अलग है, ठीक है। इसमें कुछ ऐड हुआ है। जब तक x की वैल्यू हमारे पास नहीं आती है, हमें कैसे पता चलेगा इन दोनों में क्या कॉमन होगा। तो इसमें कुछ कॉमन नहीं माना जाएगा क्योंकि ये दोनों वेरिएबल हैं। तो इस तरह से हमारी सिंपली दोनों की प्रोडक्ट हो जाएगी एलसीएम लेने पर। x डिवाइड करेगा तो ये कट जाएगा x और ये बच जाएगा, ये ऊपर जाएगा 1 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो x प्लस 250 माइनस बीच में जो साइन था वही आ जाएगा। अब ये डिवाइड करेगा इसको तो ये कट जाएगा, x बच जाएगा, x की मल्टीप्लाई 1 से x इक्वल टू हाफ, माइनस x प्लस x कट जाएगा, 1500 मल्टीप्लाई 250 अपॉन में x प्लस 250 इक्वल टू हाफ के बराबर, ठीक है बच्चों। अब क्या करूं मैं, अब ज्यादा कुछ मैं कर नहीं सकता इसके अंदर एक्सपेरिमेंट, तो ये ब्रैकेट में सॉल्व कर लेता हूं, 2 को मल्टीप्लाई कर देता हूं और इनको उधर पहुंचा देता हूं, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, 1500 मल्टीप्लाई 250 मल्टीप्लाई 2 मल्टीप्लाई होगा ये x प्लस 250। अब इन दोनों को और इसको मल्टीप्लाई करना है हमें, तो सॉल्व करने पे हमें देखना पड़ेगा क्या आएगा। इधर तो हमें पता है कि x स्क्वायर प्लस 250 x आ जाएगा हमारा आंसर। इनको मल्टीप्लाई करना है तो 25 और 15 या फिर इसको कर लेता हूं पहले मैं इन दोनों को, तो ये हो जाएगा 500। अब देखिए कितना आसान हो गया, 250 मल्टीप्लाई 2 500 आ जाता है आंसर। 15 पंजे 75 होता है, ठीक, 2 और 2 0 4 0 आ गया। इस तरह से अगर आप देख लेंगे तो आसानी से जल्दी से फट से सॉल्व कर लेंगे। अब इसको इधर लेके आना पड़ेगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूरी करने के लिए। 250x माइनस 4 बारी 0, ठीक। अब इसको सॉल्व करना लेना है मुझे, या तो मैं इसके फैक्टर बना लूं या तो मैं फिर डी मेथड से करूं। 2 मेथड है आपके पास, जो भी आपको अच्छा लग सकता है वैसे कर सकते हैं। मगर आप अगर ध्यान से देखेंगे इन दोनों की मल्टीप्लाई करें, उसका तो कोफिशिएंट 1 है, दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर ये सेम ही आ जाएगा। 75,000 माइनस का 75 और 4 0 250 लाना है, ठीक है। 250 लाना है हमें किसी तरह से। तो 75 को किस में ऐसे डिवाइड करूं कि ये 250 आ जाए। अब अगर आप बनाओगे सही से इसको तो आपका बनेगा 0 इक्वल टू एक्स स्क्वायर 1000x माइनस 750x। कैसे कि अगर मैं इसको 2 हिस्सों में तोड़ लूं 750 और 1000 में, तो 1000x और ये x, प्लस का माइनस का या दोनों प्लस के या दोनों माइनस के देखने पे पड़ेगा पता। बीच वाली टर्म प्लस की है मगर दोनों की मल्टीप्लिकेशन माइनस की आ रही है, ठीक है, एक्स स्क्वायर। तो एक तो माइनस का होगा, कौन सा माइनस का होगा, जो छोटा वाला होगा, माइनस 750 और 1000 प्लस का होगा क्योंकि दोनों को सॉल्व करने पे प्लस का आंसर आ रहा है बीच में 250। 1000 में से 750 घटाऊंगा तो 250 आता है और अगर दोनों की मल्टीप्लाई करता हो तो ये आंसर आ जाता है हमारे पास, ठीक। तो अब सॉल्व कर लूंगा मैं इसको और आगे। अब सॉल्व करने के लिए कुछ है नहीं इसके अंदर, तो मैं कैसे, इसमें से x कॉमन आ सकता है, x कॉमन 1000, इधर क्या कॉमन आएगा, ऑब्वियसली यार 750 आएगा कॉमन, x प्लस 1000 रह जाएगा अंदर। ये और ये एक फैक्टर बना लेंगे, ये कॉमन आ गया तो एक माना जाएगा इसको। अब दोनों को 0 को इक्वल रख देंगे, x माइनस 750 इक्वल टू 0, x प्लस 1000 इक्वल टू 0। x आएगा माइनस का 1000 और इधर आएगा x प्लस का 750। तो x क्या मानी गई थी, स्पीड मानी गई थी, यूजुअल स्पीड। ये आई है प्लस की, ये आई है माइनस की। माइनस की कोई स्पीड नहीं होती, रिजेक्टेड,
ठीक, ये प्लस की स्पीड आ गई तो हमारी यूजुअल स्पीड हो गई हमारी 750। तो हम लास्ट में कंक्लूड करेंगे यूजुअल स्पीड ऑफ प्लेन इक्वल टू x इक्वल टू 750 किलोमीटर पर आवर। अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं कि स्पीड बढ़ाने पे हमारी इतनी हो जाएगी, आफ्टर इंक्रीजिंग वो था x प्लस 250, वो था 750 प्लस 250। अगर पूछी जाए तो बतानी ही पड़ेगी, नहीं पूछी जाए तो यहाँ पे लाके भी हम खत्म कर सकते हैं। ये हो जाएगी 1000 स्पीड बढ़ाने के बाद किलोमीटर पर आवर। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व। सिंपली अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं बचा है हमारे पास। मैथ के बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होंगे, जो भी बेसिक होंगे, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे, मैं कवर करता रहूंगा। मेक श्योर कि आप इस चैनल के साथ बने रहिए ताकि आप सारे क्वेश्चन समझ सकें।